हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किसी भी वीडियो के साउंड इफेक्ट्स को कैसे डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलना। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स, आपको साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है स्टोरीब्लॉक्स। चलिए मैं स्टोरीब्लॉक्स सर्च कर लेता हूँ। और जैसे स्टोरीब्लॉक सर्च करोगे, ये जो ऊपर वाला है इसको आपको इस पर टैप करना है और आपको यहाँ पर ये वीडियो वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करके ये जो साउंड इफेक्ट वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप इसको किसी भी साउंड इफेक्ट को सर्च कर सकते हो। तो चलिए मैं जूम के साउंड इफेक्ट को सर्च करता हूँ। यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट आ चुके हैं। चलिए मैं इस वाले साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करता हूँ। आपको यहाँ पर सिंपली डाउनलोड वाले आइकन पर क्लिक करना है तो आपको नीचे की तरफ आना है और आपको यहाँ पर दिख रहा होगा प्रीव्यू, आपको इस पर क्लिक करना है और ये आ गया क्रिएट ए फ्री अकाउंट, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डालनी होगी। चलिए मैं अपनी ईमेल आईडी डाल लेता हूँ। अपनी ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पर क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है। तो ये देखिए आपका यहाँ पर अकाउंट क्रिएट हो चुका है। आप यहाँ से अपनी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो। तो देखिए मेरे साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुका है। चलिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो ये देखिए डाउनलोड हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना।